नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल लाइफस्टाइल एडवाइस में। ठंड के मौसम में सर्दी, जुकाम, कफ, साइनसाइटिस, दमा जैसी समस्याएं अक्सर बढ़ जाती हैं। एक शोध के मुताबिक इस मौसम में एक वयस्क को 2 से 4 बार सर्दी होती है। ऐसे में हर बार सर्दी के लिए डॉक्टरी इलाज कराना संभव नहीं हो पाता। ऐसे में क्यों न घर में मौजूद कुछ ऐसे उपाय अपनाए जाएं जिनसे सर्दी भी ठीक हो जाए और ये आपकी जेब पर भारी भी न पड़े। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो ये सोचते हैं कि नींबू का सेवन सर्दियों में करने से आपकी सेहत को नुकसान हो सकता है, तो आप गलत हैं। सर्दी जुकाम से तुरंत राहत पाने के लिए नींबू और काली मिर्च का ये जबरदस्त नुस्खा आपकी मदद कर सकता है। नींबू और काली मिर्च का उपाय इस प्रकार है। नींबू के साथ काली मिर्च का सेवन करने से शरीर में जमा हुआ कफ ढीला होकर बाहर निकलता है। इसके लिए आधे कटे नींबू पर काली मिर्च छिड़ककर चूसने से आपको कफ में तुरंत आराम मिलेगा। किशमिश का उपाय इस प्रकार है। किशमिश का सेवन करने से भी जुकाम में आराम मिलता है। इसके लिए सबसे पहले किशमिश पीसकर पानी के साथ उसका पेस्ट बना लें। इसमें शक्कर डालकर उबालें और ठंडा होने के लिए छोड़ दें। रोज रात सोने से पहले इसका सेवन करने से जुकाम दूर होता है। तुलसी का उपाय इस प्रकार है। तुलसी सर्दी से आराम दिलाने में काफी फायदेमंद है। आयुर्वेदिक दवाओं में तुलसी का इस्तेमाल किया जाता है। आप चाहें तो तुलसी के पत्तों को पानी में उबालकर काढ़ा बना सकते हैं। ठंड लगने पर यह बेहद फायदेमंद है। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारा वीडियो लाइक करें, अपने सुझाव कमेंट करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। प्लीज कीप लाइकिंग आवर वर्क एंड कीप शेयरिंग इट। थैंक यू।